मुझे लगता है इंडिया और पाकिस्तान का मैच सबसे बड़ा मैच माना जाता है। सभी लोग कहते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता है और सबसे ज़्यादा मज़ा आता है इस मैच को देखने में, क्योंकि दोनों राइवलरी कंट्री काफ़ी पहले से हैं। तो मुझे लगता है कि शायद राइवलरी तो है नहीं, क्योंकि इंडिया ने डोमिनेट किया है। T20 वर्ल्ड कप में 8-1 से 8 मैच हुए हैं, जिसमें 7 इंडिया ने जीते हैं और 1 पाकिस्तान ने। और 50-50 वर्ल्ड कप में तो इंडिया ने सारे मैचेस पाकिस्तान को हराए हैं वर्ल्ड कप के दौरान। और T20 का स्कोर है 7-1। और बात करते हैं ओवरऑल वनडे में, वनडे के तो 8 वर्ल्ड कप हुए। 8 वर्ल्ड कप में आमने सामने इंडिया पाकिस्तान आई है, 8 के 8 इंडिया ने जीते हैं। तो सोचिए कितना बेकार रिकॉर्ड है पाकिस्तान का इंडिया के खिलाफ जीतने का, और इसको लोग राइवलरी बोलते हैं। मैं नहीं समझता कोई राइवलरी है, बस ठीक है ज़्यादा बोलने वाले लोग हैं पाकिस्तान में, इनके रिपोर्टर एक्सपर्ट सबको पता नहीं क्या हो जाता है मैच से पहले, और फिर मैच के बाद कहते हैं ये हो गया जी, वो हो गया जी, आगा जी आगा जी बागा जी, और यही करते रहते हैं। साहिबजादा फरहान डॉक्यूमेंट्री बना लेते हैं, 1 छक्का 2 छक्का मार के बुमराह को तो आईपीएल में भी 2-4 प्लेयर छक्के मारते हैं, वो भी अंडरडॉग वाले। तो तुमने क्या ही ऐसा बहुत कुछ उखाड़ लिया है साहिबजादा फरहान ने। आज साहिबजादा फरहान सबसे जल्दी आउट होगा, सबसे कम स्कोर साहिबजादा फरहान का ही रहने वाला है। और राइवलरी सबसे खतरनाक है 15-1 से। तो ये राइवलरी नहीं है, बेसिकली ये है अच्छी और वीक टीम का डिफरेंस है ये। इससे ज़्यादा तो बांग्लादेश ने मैच जीत रखे हैं इंडिया से, पाकिस्तान से। इंडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ कम ही हारा है एज कम्पेयर टू बांग्लादेश। तो सोचिए आपकी टीम कितनी घटिया है, और इसमें प्लेयर आना तो बंद ही हो गए हैं। पाकिस्तान की टीम में आजकल प्लेयर आते ही नहीं हैं। तो राइवलरी का नाम तो बस नाम ही है। बाकी देखते हैं, आज इंडिया के ऊपर मुझे पूरा भरोसा है। आज फिर से पाकिस्तान को बहुत बुरी तरीके से हराने वाली है, और सभी लोग मैच का लुत्फ उठाएं और इंडिया को सपोर्ट करें और इंडिया को जिताएं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी वीडियो सब तक पहुंचती रहे। गाइस, आप सब लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, सिर्फ देखते हैं वीडियो और आगे बढ़ जाते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि और भी ऐसी वीडियोस आती रहे आपके सामने।